अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मुश्ताक खटक। आप देख रहे हैं मेरे चैनल MBA मुश्ताक बर्ड्स अकेडमी। आज मैं आप लोगों को ये दिखाऊंगा कि फिंच बर्ड जो है वो शावर कैसे लेता है। मैंने अपनी प्रीवियस वीडियो में आपको ये भी बताया था कि फिंच बर्ड जो है उसे हर वक्त शावर लेने की आदत है, वो हर वक्त नहाना चाहती है। तो मैंने अपनी प्रीवियस वीडियो में बताया था कि सर्दियों में उसे कैसे रोका जाए, वो मेरी वीडियो देख लीजिएगा। उसमें बर्तन की कैटेगरी के हवाले से मैंने ब्रीफ़ किया हुआ है। यहाँ मैं आपको दिखाऊंगा कि फ़िंच यानी कि मेरे पास जो फ़िंच हैं वो किस तरह से शावर लेती हैं। अच्छा, अब आप सोच रहे होंगे कि यार मैं पाकिस्तान कराची का हूँ तो यहाँ तो ठंडे में ठंड की बात नहीं कर रहा। वो कंट्री जहाँ पर इस वक्त गर्मी है या नॉर्मल मौसम है और वो अपने फ़िंच को शावर देना चाहते हैं, उनके लिए ये वीडियो है। या ये उनके लिए जो सर्च करें कि किस तरह से होगा, आने वाले वक्त में किस तरह से होगा। देखें, ये बर्तन मैं यूज़ करता हूँ। वैसे अमूमन लोग खुला तशला, इस तरह का तशला यूज़ करते हैं, या मिट्टी का होता है, उनका मिट्टी का बर्तन होता है उसमें यूज़ करते हैं। देखिए, मैं आपको एक चीज़ बताऊंगा कि आप यूज़ करें जो बर्तन भी यूज़ करना है, मगर उसकी गहराई जो है यानी कि कितना पानी उसमें स्टे करे, इसको कंसिडर करें, ये ज़रूरी है। यानी कि फ़िंच अगर है, फ़िंच छोटा परिंदा है, तो इसके लिए मैं कहता हूँ कि अगर खुला बर्तन इस तरह का है तो उसमें आधा इंच जो है पानी अपनी सरफेस से उठा हुआ हो तो वो मज़े से इंजॉय करती हैं। अगर पानी गहरा हो तो वो डर के मारे उसमें नहीं जाएंगी, क्योंकि इतना सेंस इनको होता है, उन्हें डर लगता है कि हम इसमें डूब ना जाएं। और दूसरी वजह ये होती है कि अगर पानी की सतह ज़्यादा होगी, ज़्यादा ऊंचा पानी रखेंगे तो बर्ड्स के जो चिक्स हैं, जो नीचे आए होते हैं बच्चे, जब अगर वो उसमें गिर जाते हैं तो फिर वो उससे निकल नहीं पाते, वो उसी में ही मर जाते हैं। तो इन चीज़ों का ख्याल रखना है। पानी की सतह इतनी रखें, फिंच के लिए आधा इंच रखें, दूसरे बड़े पैरेट जो हैं 1-1.5 इंच रखें, ताकि वो उसको इंजॉय करें। वो ख़ुद से अपने परों को फड़फड़ा कर अपने उस पानी को खुद से वो अपने पे फेंक लेते हैं। इनका नहाना वो नहीं होता कि पूरी अंडर वाटर करानी है। ऐसा कॉन्सेप्ट अगर है तो उसे हटा दें, थोड़े से थोड़ा पानी की सतह रखें, जिससे वो अपने आप को ठंड दे सकें, अपने आप को नहला सकें। उन्हें बेहतरीन तरीके से आता है। जब आपके पास नहीं थे और जहाँ पर वो रहते थे, जहाँ उनके आबा अजदाद थे, तो वहाँ पर वो इसी तरह ही दरियाओं के साहिलों पे और नदी नालों पे ही नहा रहे होते थे। ठीक है। अच्छा, मेरे पास एक फ़ोल्डर में एक वीडियो पुरानी आ गई जिसमें बर्ड जो है शावर ले रहे हैं मेरे, उसे आप देखें और अच्छी तरह देखें। उसमें से अगर कोई सवाल बनता है तो वो सवाल मुझे कमेंट्स में कर दें, और उसके वीडियो के बाद फिर मैं आपसे कनेक्ट हो रहा हूँ और मैं आपको बताऊँगा कि उस पानी के नीचे इस तरह का यही तकरीबन ये क्यों रखा गया, ऐसे क्यों है। ठीक है, आप वीडियो देखें, उसके बाद मैं आपको बताता हूँ।
वेलकम बैक। आपने देखा कि वो जब नहा रही थी तो वो इस बोतल में नहा रही थी। इस बोतल में आधे इंच से पानी ज़्यादा स्टे नहीं करता, सिर्फ उनको उनके शौक पूरे हो जाता है इससे, ठीक है। या गर्मी लगी है तो वो गर्मी दूर हो जाती है। वो मैंने इस तरह के एक बर्तन में रखा था। ये बर्तन स्टील का भी हो सकता है, किसी भी मेटल का हो सकता है। बर्तन में रखा था जो कि इससे बड़ा है। इसकी वजह ये, जब परिंदा इसमें बोतल में नहाता है तो वो जब पर अपने मारता है नहाने के लिए, फड़फड़ाता है तो पानी उछल के बाहर गिरता है। वो केज की दूसरी जगह या कॉलोनी के आसपास की जगहों पर वो बहता हुआ चला जाता है। उससे क्या होता है, जो दाना आपका पड़ा होता है, जो वो बर्ड्स आके खा सकते हैं, वो गंदा हो सकता है। अगर वहाँ पे बीट पड़ी हुई है, गंदगी ऑलरेडी, तो ये पानी वहाँ पर फैल कर एक कीचड़ टाइप का बनाएगा, जिससे बैक्टीरिया पैदा हो जाते हैं। तो इसीलिए कोशिश करें कि जब बोतल रखें तो उसके साथ में एक ऐसा बड़ा सा कोई तसला या इस तरह की चीज़ रखें, ताकि इनका उछलने वाला पानी उसमें गिरे। और पानी को आप नहाने के लिए शावर अपनी निगरानी में नलाएं तो बहुत अच्छी बात है, वरना 1-1.5 घंटे तक पानी रखें, इससे ज़्यादा ना रखें। उसकी वजह ये है कि परिंदे को अगर दोबारा प्यास लग गई उसी दौरान, अगर ड्यूरेशन ज़्यादा दिया तो ज़ाहिर है उसको प्यास लगेगी तो हो सकता है वो वही गंदा पानी पी ले जिसमें सब नहाए हुए। तो कोशिश करें कि 1-1.5 घंटा दें, जब देख लें नहा लें। आपको पता होगा आपका परिंदा पानी डालते ही कब आ जाता है। नहाने के बाद दोनों बर्तन निकाले, इस बर्तन को हटा दिया, इसको वॉश किया, दोबारा ताज़ा पानी डाला, उनको सर्व कर दिया। अच्छा, अब एक और वीडियो मैं आपको दिखा रहा हूँ जिसमें मैंने ये एक्सपेरिमेंट किया है और आपको दिखाया है कि होता क्या है कि पानी अगर अपनी सतह से ज़्यादा हो, यानी परिंदा छोटा और पानी ज़्यादा गहरा हो, तो परिंदा उसमें कभी नहीं जाता, डर जाता है। उसे पता होता है इसमें हम गिरेंगे, डूब जाएंगे, पानी गहरा है। मैंने ये तजुर्बा किया है और वो आपके सामने रखता हूँ। देखें, इसमें इस बर्तन में पानी बहुत गहरा है, दिखेगा भी ज़्यादा है। परिंदा उसके आसपास तो आके बैठ रहा है मगर उसमें नहा नहीं रहा। यही वजह है कि मैंने आपको कहा अवॉइड करें, उसमें बच्चे भी जाके मर सकते हैं, परिंदा पूरा गीला हो सकता है। तो कोशिश करें पानी सतह से कम रखें। परिंदे के साथ फिंच है तो आधा इंच रखें, लव बर्ड फैमिली है, कॉकटेल फैमिली है तो फिर उसमें उस हिसाब से रखें। बस इतना ना रखें कि वो डूब जाए, इनको अंडर वाटर की ज़रूरत नहीं होती, बस इन्होंने अपनी एक शौक़ को पूरा करना होता है। तो ये वीडियो भी आप देखें, ये वीडियो
मिलते हैं नई वीडियो में, नए टॉपिक में। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करें ताकि न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिले। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।